कपूरथला में कलेजे को कंपा देने वाली वारदात सामने आई। 2 साल का बच्चा खेलते खेलते घर से लापता हो गया। काफी तलाश के बाद भी बच्चा नहीं मिला। परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने पड़ोसी के घर छापा मारा। फिर जो मंजर सामने आया उसने सबको सकते में डाल दिया। पंजाब के कपूरथला जिले के थाना कोतवाली के तहत आते गांव खुकरैन से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां एक महिला ने अपने पड़ोसी के बच्चे को वॉशिंग मशीन में डालकर मार डाला। पुलिस ने आरोपित महिला को हिरासत में ले लिया है। आरोपित महिला की पहचान राज के रूप में हुई है, वहीं मृतक बच्चे की पहचान अधिराज सिंह के रूप में हुई है। कल जी मिति 17 तरीक ਨੂੰ ਕੱਲ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਖਖਰੈਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇੱਕ ਇਤਲਾਹ ਆਈ ਸੀਗੀ ਵੀ ਇੱਕ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦੁਪਹਿਰ ਵੇਲੇ ਦਾ ਗੁੰਮ ਹੈਗਾ। ਜਿਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਡੇ ਐਸਐਚਓ ਸਾਹਿਬ ਕਤਵਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਆਪਣੀ ਪੁਲਿਸ ਪਾਰਟੀ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਦੋਂ ਭਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬਰਾਮਦ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਹਸਪੀਟਲ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖੇਡਣ ਗਿਆ ਸੀ ਬਸ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁੜੀ ਲਿਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਈ? ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁੜੀ ਛੋਟੀ ਜੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਚੱਲ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਦੋਨੇ ਜਣੇ वापस आ गए। उस तो बाद वो नहीं वापस आए। मृतक बच्चे की मां सुनीता रानी के बयान पर आरोपित महिला पर केस दर्ज कर लिया गया है। फरीसराय गांव की सुनीत रानी भाई गगनदीप की शादी के लिए एक हफ्ते पहले दोनों बेटों को लेकर खुकरैन गांव आई हुई थी। 21 दिसंबर को घर पर शादी थी। मंगलवार दोपहर को अधिराज अपने बड़े भाई और पड़ोस में रह रही बच्ची के साथ खेल रहा था। बच्चे खेलते खेलते सामने वाले घर में चले गए और कुछ देर बाद दोनों बच्चे वापस आ गए, लेकिन अधिराज नहीं आया। शाम को परिजनों ने बच्चे की तलाश करना शुरू कर दिया। सीसीटीवी फुटेज के जरिए पता चला कि तीनों बच्चे सामने वाले घर में गए थे। वारदात के वक्त केवल महिला ही वहां पर मौजूद थी। पुलिस ने 2 बार उस घर की तलाशी ली, लेकिन कोई सुराग नहीं मिल रहा था। तलाशी के दौरान आरोपित महिला बार बार वॉशिंग मशीन पर कोहनी रखकर खड़ी हो जाती थी। हालांकि जब तीसरी बार तलाशी ली गई तो महिला को वॉशिंग मशीन से हटाकर चेक किया तो उसमें बच्चे की लाश मिली। महिला ने बच्चे को वॉशिंग मशीन में डालकर ऊपर से कपड़ा डालकर ढक्कन बंद कर दिया था। वहीं मृतक के नाना ने बताया कि आरोपित महिला राजकौर का उनके घर पर रोज का आवाजाही था और शादी के कार्यक्रमों में वो भी शामिल हो रही थी। इस परिवार के साथ कभी किसी तरह का कोई विवाद नहीं था। वहीं मृतक के बच्चे की मां का रो रो कर बुरा हाल है।